रेस वाला मिक्सचर खड़ा है, जिसको हम आरपीएम वाला मिक्सचर, पेट्रोल वाले मिक्सचर को भी टाइट करना होगा। टाइट करने के बाद जो है आपने इसकी जो है वो सेटिंग करनी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीर अहमद, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल OSC ऑटोस। आज जो मेरा टॉपिक है वो स्लो सेटिंग करने के हवाले से है। काफ़ी जो मेरे कस्टमर हैं वो कमेंट में पूछते हैं कि मोटरसाइकिल जो है वो जैसे स्लो करते हैं तो बंद हो जाती है। हम काफ़ी दफ़ा सेटिंग भी कर चुके हैं, उसके बावजूद भी जो है मोटरसाइकिल बंद हो रही है। तो हमें तरीका बताएं कि हम मोटरसाइकिल को स्लो में कैसे खड़ाएं ताकि बंद ना हो। आज मैं आपको एक बेहतरीन सेटिंग बताने वाला हूं, एक बेहतरीन तरीका बताने वाला हूं, जिससे आप अपनी मोटरसाइकिल को जो है वो स्लो में खड़ा सकते हो और मोटरसाइकिल जो है वो स्लो बिल्कुल ही बंद नहीं होगी। तो सबसे पहले मैं आपको तरीका बता दूं, तो ये देख सकते हैं, ये पेट्रोल वाला मिक्सचर है और ये रेस वाला मिक्सचर है। तो आप इनसे जो है स्लो की सेटिंग कर सकते हैं। लेकिन आप ये सोच रहे होंगे कि हम भी इन से सेटिंग करते हैं, लेकिन इनको सेटिंग करने के बाद भी जो है मोटरसाइकिल स्लो नहीं खड़ती, तो क्या मसला हो सकता है। तो आज मैं आपको ये क्लियर कर दूं, जब तक मोटरसाइकिल के इंजन के अंदर पेट्रोल और एयर दोनों मिक्स में नहीं जाएंगे, बराबर नहीं जाएंगे, तब तक आपकी मोटरसाइकिल जो है वो स्लो में बिल्कुल ही नहीं खड़ेगी। तो आज मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप अपनी मोटरसाइकिल को स्लो में कैसे खड़ा सकते हैं ताकि मोटरसाइकिल जो है वो बंद भी ना हो। और काफ़ी जो दोस्त हैं वो हमें कमेंट में ये कहते हैं, जब हम मोटरसाइकिल स्पीड में चला रहे होते हैं, जैसे ही हम क्लच पकड़ते हैं तो मोटरसाइकिल जो है वो बंद हो जाता है। तो आज मैं स्टेप बाय स्टेप आपको समझाऊंगा कि आप सबसे पहले क्या करना है और कैसे इसकी जो है वो सेटिंग करनी है ताकि मोटरसाइकिल जो है वो स्लो में भी खड़ा रहे और क्लच पकड़ने से बंद भी ना हो। तो ये वीडियो जो है आप शुरू से लेकर आखिर तक देखें ताकि मैं जो चीज़ आपको बताऊं वो आप आसानी से समझ सकें और बाद में आप अपनी मोटरसाइकिल की जो सेटिंग है वो कर सकें। तो देखें, न्यू मॉडल और ओल्ड मॉडल की सेटिंग जो होती है वो सेम ही होती है और 1 to 5 की थोड़ा मुख्तलिफ होती है, वो मैं आपको बाद में समझाऊंगा, 1 to 5 पे समझाऊंगा। फिलहाल तो मैं सीडी पे आपको समझा रहा हूं, तो आप ये वीडियो जो है शुरू से लेकर आखिर तक देखें। पहली मेरी गुजारिश है, अगर मेरे चैनल पे न्यू व्यूवर आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और जो न्यू मैकेनिक आए हैं वो भी मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। ये जो वीडियो है न्यू मैकेनिक के लिए भी बेस्ट है, जो हमारे कस्टमर हैं जो खुद सेटिंग करना चाहते हैं उनके लिए ये बेस्ट है। तो सबसे पहले आपने इसको क्या करना होता है कि मोटरसाइकिल स्टार्ट करना होता है। मोटरसाइकिल स्टार्ट करके फिर आप जो है इसकी सेटिंग कर सकते हैं। देखें, आप मोटरसाइकिल भी स्टार्ट करते होंगे और सेटिंग भी करते हैं होंगे, बाद फिर भी आपकी मोटरसाइकिल जो है वो बंद हो जाती है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, ये देखें, ये रेस वाला मिक्सचर खड़ा है, जिसको हम आरपीएम वाला मिक्सचर कहते हैं। आरपीएम इंग्लिश का लफ्ज़ है, लेकिन हम आपको उर्दू में समझाते हैं कि इसको हम कहते हैं रेस वाला मिक्सचर। इसकी आपको सेटिंग करनी होती है, उसके बाद आपने ये पेट्रोल वाला जो मिक्सचर है इसकी सेटिंग करनी होती है, तब जाके आपकी मोटरसाइकिल जो है स्लो पे खड़ी रहती है। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप जो है ये रेस वाला मिक्सचर को भी टाइट करना होगा और पेट्रोल वाले मिक्सचर को भी टाइट करना होगा। टाइट करने के बाद जो है आपने इसकी जो है वो सेटिंग करनी होती है, तब जाके आपका मोटरसाइकिल जो है वो स्लो में खड़ेगा। नहीं तो आप मोटरसाइकिल जैसे ही स्टार्ट करेंगे तो दोबारा जो है वो बंद हो जाएगा, स्लो में नहीं खड़ेगा और चलते में जब आप क्लच पकड़ेंगे तो भी बंद हो जाएगा। तो सबसे पहले आपने मोटरसाइकिल को जो है वो स्टार्ट करना है। तो हम मोटरसाइकिल को जो है वो स्टार्ट करते हैं। हम जैसे ही मोटरसाइकिल को स्टार्ट करते हैं तो ये मोटरसाइकिल जो है वो जैसे ही जैसे ही हम रेस से हाथ छोड़ते हैं तो ये बंद हो जाता है। तो आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपने इसको जो है वो एडजस्ट करना होगा फुल। इस तरह आपको एडजस्ट करना होगा। मैं साथ ही साथ आपको आवाज़ भी सुनाता जाऊंगा और इसकी सेटिंग भी करता जाऊंगा, तो आप ये लास्ट तक देखते रहें। तो आपने इतनी सी रेस जो है वो बढ़ा देनी है। उसके बाद आप जो है वो पेट्रोल वाले मिक्सचर को भी हल्का सा टाइट करना है।
तो आप देख सकते हैं मोटरसाइकिल बिल्कुल ही स्लो हो गया है और बंद होने को आ गया है। अब हम इसी को दोबारा जो है वो हल्का हल्का सा खोलेंगे। आपने इस तरह सेटिंग करनी है इसकी जो है। जब आप रेस में मोटरसाइकिल को खड़ाएं तो जब पेट्रोल वाले मिक्सचर को टाइट करें तो टाइट करने के बाद आपने सिर्फ और सिर्फ इसकी जो है 2 चूड़ी खोलनी है। 2 चूड़ी खोलने के बाद जो है इसकी रेस जो है वो बिल्कुल बढ़ जाएगी। फिर आपने जो है रेस वाले मिक्सचर को कम करना है। इसी तरह आपने इसको जो है वो कम करना है। आप अब चाहे जितनी मर्जी आप इसको स्लो खड़ा देंगे बिल्कुल ही स्लो खड़ी रहेगी और बिल्कुल ही बंद नहीं होगी। ये होती है इसकी सेटिंग। काफ़ी लोगों को समझ में नहीं आती कि हम कारपेटर की सेटिंग कैसे करें ताकि मोटरसाइकिल जो है वो स्लो में खड़ी रहे। ये होती है इसकी सेटिंग। मैंने आपको समझा दी है। सबसे पहले स्टार्ट करने से पहले आपने जो है पेट्रोल वाले मिक्सचर को फुल टाइट करना है। उसके बाद आरपीएम वाले मिक्सचर को जो है यानी कि रेस वाले मिक्सचर को हल्का सा टाइट करना है। हल्का सा टाइट करने के बाद आपने मोटरसाइकिल को स्टार्ट करना है। स्टार्ट करने के बाद आपने क्या करना है, इस पेट्रोल वाले मिक्सचर को हल्का हल्का सा खोलते आना है। जहां पर मोटरसाइकिल की रेस बढ़ जाए, इंजन बिल्कुल रेस में आ जाए, तो उस टाइम आपने क्या करना है, पेट्रोल वाले मिक्सचर को छोड़ देना है और रेस वाले मिक्सचर को जो है वो खोलना है। तो इसी तरह जो है आप अपने मोटरसाइकिल की सेटिंग कर सकते हैं। मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है। तो इसी तरह आप अपने मोटरसाइकिल की जो सेटिंग है वो बिल्कुल ही कर सकते हैं। क्योंकि ये मोटरसाइकिल जो है बंद हो रहा था, अब मैंने इसकी सेटिंग की है। अब बिल्कुल ही मोटरसाइकिल जो है वो स्टार्ट में खड़ा हुआ है। तो आपको मैं इसका आवाज़ भी चेक करा देता हूँ। तो ये चेक करें, अब मोटरसाइकिल स्लो में बिल्कुल ही कर रहा है। अब स्लो में बंद नहीं हो रहा। तो आप भी इस तरह सेटिंग कर सकते हैं। जब तक पेट्रोल और एयर ये दोनों बराबर मिक्स होके इंजन में नहीं जाएंगी, आपका मोटरसाइकिल जो है वो स्लो में नहीं करेगा। तो इसी तरह आप इसकी सेटिंग कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसी वीडियो को लाइक भी कर दें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार भी करें। तो इसी वीडियो के साथ ओवैसी ऑटोज़ को दीजिए इजाज़त। मिलते रहेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।